सप्लाई देने से किस तरह से हमिंग का साउंड आ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसको किस तरह से रिपेयर किया जाता है इस वीडियो में दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए। देख सकते हो स्पीकर में कितना हमिंग है, सिर्फ हमिंग है और कोई गाना वाना नहीं बज रहा है। तो इसे क्यों रिपेयर करना आज बताएंगे। इस तरह का प्रॉब्लम ज़्यादातर ये ट्रांजिस्टर लगा है 3, इसमें से कोई एक ख़राब होने से इस तरह प्रॉब्लम आता है हमिंग के। तो चलिए इसको चेंज करके देखते हैं कौन ख़राब है, चेक करता हूँ। तो निकाल के दिखाता हूँ।